नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अरिजीत और आप देख रहे हैं टेक गाइडेंस। आज मैं बहुत ही अच्छा एक वायरलेस कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। ये मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है। ये मेरे को पड़ा है करीबन 650 का। आप देख सकते हैं ये लॉजिटेक कंपनी का है ये, और इसका मॉडल नंबर है K230 स्पेस सेविंग वायरलेस कीबोर्ड। यानी कि ये थोड़ा सा छोटा साइज में है, इसलिए स्पेस सेविंग ही इसमें लिखा गया है। इसकी फीचर्स की बात करें तो आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है कॉम्पैक्ट स्पेस सेविंग डिज़ाइन, और इसमें 10 मीटर तक की कनेक्टिविटी है, आप देख सकते हैं, और 24 मंथ की इसकी बैटरी लाइफ है। और इसमें लिखा हुआ है स्लिक स्टाइल विथ कलरफुल ऑप्शन, ये चीज़ लिखा हुआ है। बॉक्स कंटेंट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको कीबोर्ड मिल जाता है, बैटरी मिल जाती है, कनेक्टिंग टूल मिल जाता है और मैनुअल मिल जाता है। फ्लिपकार्ट में इसका रेटिंग बहुत ही अच्छा है। मैं लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं। तो आइए इस कीबोर्ड को ओपन कर लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या मिलता है। एक्चुअल में ये बजट कीबोर्ड है, लेकिन मेरे हिसाब से इस बजट में ये बहुत ही अच्छा कीबोर्ड साबित होने वाला है। ओपन कर लेते हैं। अब देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है, छोटा है और वायरलेस कनेक्टिविटी के साथ है। अगर बॉक्स को साइड में हटा देते हैं, इसके अंदर ये मैनुअल है, ये इसका इंस्टॉलेशन गाइड है, प्लग एंड प्ले है, इसमें कुछ नहीं करना होता है। इस कनेक्शन टूल को अपने पीसी या लैपटॉप के साथ कनेक्ट करना है। उसमें कोई भी सॉफ्टवेयर, एक्सटर्नल सॉफ्टवेयर का इंस्टॉलेशन की ज़रूरत नहीं है। देख सकते हैं कीबोर्ड कितना अच्छा लग रहा है। न्यूमेरिक की इसमें आप देख सकते हैं अलग से दिया गया है। यहाँ पे बैक साइड में स्टैंड दिया गया है, थोड़ा सा इसको ऊंचा करने के लिए, इस टाइप से देख सकते हैं। यहाँ पे शायद यहाँ पे एक एरो का निशान आप देख सकते हैं। अगर इसको हम बाहर करते हैं तो इसके अंदर ये बैटरी लगाना पड़ेगा। बैटरी की लाइफ बहुत ज़्यादा है, 2 साल की बैटरी लाइफ है, ऐसा बॉक्स में लिखा गया है। यहाँ पे पावर ऑन ऑफ बटन है, आप देख सकते हैं। बॉक्स के अंदर 1-2 चीज़ और भी दिया गया है, आप देख सकते हैं। ये कलर स्ट्रिप दिया गया है, इसमें एक कलर ऑलरेडी लगा हुआ है और ये आप 2 कलर को और रिप्लेस कर सकते हैं। और ये डिवाइस कनेक्टर यहाँ पे रख दिया गया है, आप देख सकते हैं। इस कनेक्टर को आपको अपना लैपटॉप या पीसी की यूएसबी पोर्ट में कनेक्ट करना है। उसके बाद ये प्लग एंड प्ले के हिसाब से ये काम करना शुरू हो जाएगा।